हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है विकी और आप देख रहे हैं माई 24 सूबी यूट्यूब चैनल। सो गाइज़, आज के यह वीडियो जो है कुछ आप लोगों के लिए जो है इंस्ट्रक्शन वाली बात है कि आप लोग जो है फेक वीडियोस पे ध्यान ना दें। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में पढ़ लिया है और थंबनेल में मैंने लिखा है कि इस जोन से फॉर्म भरने पे क्या जॉब मिल जाएगी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे यूट्यूब वीडियोज़ आ गए हैं मार्केट में कि वो लोग दावा कह रहे हैं कि इस जोन से फॉर्म भरने पे आपका जॉब पक्का हो जाएगा। तो उनका बाप बैठा हुआ वहाँ पे जोन में, जो कि आपको कह रहा है कि इस जोन से फॉर्म भरने पे आपका जॉब पक्का हो जाएगा। आप लोग थोड़ा कॉमन सेंस लगाओ, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोगों को जिस जोन में फॉर्म भरना हो, जिस जोन में आपको जॉब करना हो, आप लोग जो है उसी जोन में जो है फॉर्म को भरिए, फिल कीजिए और तैयारी कीजिए। ऐसे ऐसे वीडियोज़ में ध्यान मत दीजिए कि हाँ इस जोन से फॉर्म भरने पे आपको जॉब गारंटी है कि मिल जाएगा। तो ऐसा नहीं है, ठीक है। आप लोग अपने प्रिपरेशन पे ध्यान दीजिए। और कुछ ऐसे वीडियोस भी ऐसे हैं कि हाँ इस इतना कट ऑफ जाने वाला है, कितना नंबर लाओगे तो आप सेफ़ हो जाओगे। तो वो तो अंतर्यामी नहीं है, ठीक है। उन लोगों का कोई बाप डिपार्टमेंट पे नहीं बैठा हुआ है कि हाँ इतने कट ऑफ लाओगे बाबू तो आपको जो है आरपीएफ की नौकरी मिल जाएगी। तो ऐसा नहीं है मेरे दोस्त। आप लोग ऐसे ऐसे वीडियोस पे क्यों ध्यान देते हो? क्यों? मेरे कुछ ऐसे वीडियोस पे कमेंट आ रखे हैं कि सर किस जोन से फॉर्म भरा जाए जो है कि जॉब मिल जाएगा। सर इतना कट ऑफ लाएँ तो क्या, इतना नंबर लाने पे क्या मेरा जॉब पक्का हो जाएगा? तो गाइज़, मैं ऐसा कैसे कह दूं कि हाँ इतने नंबर लाओगे तो आपका जॉब पक्का हो जाएगा? ऐसा कोई नहीं कह सकता। अब बस आप लोग जो है फेक वीडियोस पे देख के अपना दिमाग टाइम भी बर्बाद कर रहे हो, अपना दिमाग भी ज़्यादा खर्च कर रहे हो, ठीक है। मेरा बस ये मानना है कि आप लोग जहाँ इंटरेस्टेड हो कि हाँ इस जोन में हमको जॉब चाहिए, तो आप लोग वहाँ पे आराम से फॉर्म फिल कर लो, ठीक है। फेक वीडियोस पे ध्यान मत देना, बिल्कुल ही मत देना मेरे दोस्त। मेरे सब्सक्राइबर जितने भी है, मैं अपने सब्सक्राइबर के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि वो लोग ऐसे ऐसे वीडियोस पे गुमराह ज़्यादातर जो है ना हो, ठीक है। और कुछ स्टूडेंट के कमेंट्स आ रहे हैं कि उनका सवाल ये है कि किस एक से ज़्यादा जोन में फॉर्म भर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है, ठीक है। आप लोग जो है कोई एक ही जोन को सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। एक से ज़्यादा जोन अगर सिलेक्ट करोगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि कोई भी आपको जोन सेलेक्ट करना है तो कोई एक ही जोन सेलेक्ट करना है, ठीक है। बार बार आप जोन सेलेक्ट करके फॉर्म भरोगे तो आप तो ऐसे ही रिजेक्ट हो जाओगे, क्योंकि देखो बार बार मौका नहीं मिलता है। तो गाइज़, कोई भी गलती मत करना आप लोग, ठीक है। और कुछ लोगों का कन्फ्यूजन है कि सर आरपीएफ में भर सकते हैं फॉर्म कि आरपीएफ में, तो उसकी वीडियोज़ भी मैंने डाल रखे हैं। उसमें मैंने बताया है आप लोगों को कि कोई एक ही चीज़ को आप सिलेक्ट कर सकते हो, या तो आरपीएफ या तो आरपीएफ, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई है। और रहा बात कट ऑफ की, तो जब तक एग्ज़ाम नहीं होता है तब तक कोई भी गेस नहीं कर सकता है कि कट ऑफ कितना जाने वाला है। वो लोग का बाप बैठा होगा डिपार्टमेंट में, तो जो कह रहा है कि इतना कट ऑफ, इतना मार्क्स लाओगे तो आप लोगों का जॉब पक्का हो जाएगा। वो लोग तो गांडू लोग हैं जो कि ये वीडियोस बना रहे हैं। और ऐसे ऐसे वीडियोस बनाते हैं तो अपना फेस भी नहीं दिखाते वहाँ पे, ठीक है। वो लोग वीडियोस जो भी बनाते हैं कि इस जोन में फॉर्म भरोगे तो आपका जॉब पक्का हो जाएगा, तो वो लोग अपना फेस भी नहीं दिखाते हैं, ठीक है। क्योंकि वो लोग फेक वीडियोस, वो तो अपना व्यूज़ और अपना पैसा कमाने के लिए वो लोग वीडियो डालते हैं। सो गाइज़, मुझे ये बात ठीक नहीं लगी, क्योंकि मैं बहुत दिनों से वीडियोस नहीं बना रहा था। तो मैं सोचा कि देख लेता हूँ कि आरपीएफ के थ्रू कौन कौन सा वीडियोस आ रहे हैं यूट्यूब पे। तो मैंने देखा बहुत सारे वीडियोस ऐसे हैं, तो मुझे लगा कि नहीं, मेरे सब्सक्राइबर गुमराह ना हो जाए कि ऐसे ऐसे वीडियोज़ में कि इतने जोन में फॉर्म भरे तो मेरा जॉब हो जाएगा। तो बस इस वीडियो के माध्यम से बस यही संदेश था मेरा कि आप लोग अच्छे से पढ़िए, ठीक है। प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए ताकि आप लोग अच्छा मार्क्स ला पाओ। और जहाँ रहा बात कट ऑफ की, तो गाइज़ देख लो कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। करोड़ों करोड़ों फॉर्म गिरता है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो आप जिस भी जोन में फॉर्म भरोगे ना तो कट ऑफ हाई ही रहेगा, ठीक है, कहीं लो जाने वाला नहीं है। ओके, आई होप गाइज़ कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको हमारा वीडियो समझ में आया तो प्लीज़ हमारे वीडियोस को एक लाइक करके जाना दोस्तों। और जो भी कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। जो भी कमेंट करना हो कर देना मुझे, मैं वहाँ पे आंसर ज़रूर दूंगा आप लोगों को। और जो नए लोग हैं उनसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बगल वाले घंटी को दबा देना, ठीक है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।